शाम के टाइम हम 3 गाड़ी पर लटक कर पहुंच जाते हैं सेमरी। और सेमरी में अपन पहुंच गए थे एक जिम में, जिसकी लाइटें तो भूत बंगला की तरह लुप लुप हो रही थी और काफी अच्छी तरह से मेंटेन थी, तो अपना मन नहीं लगा भाई। और फिर अगले दिन सुबह सुबह अपन इतनी सारी दवाइयां लेकर मिक्सर बनाने लगते हैं, क्योंकि अपने को खेत में जाना था। और दवाई फेंकने के लिए अपन ट्रैक्टर को तैयार करते हैं। और भाई अपन से तो खेतों में चलते ही नहीं बन रहा था यार, बहुत दिनों बाद तो अपन ने खेतों में कदम रखा था। अपन तो गिरते गिरते चल रहे थे और ट्रैक्टर से ऑफ रोडिंग करते करते अपन कुछ देर में ही पहुंच जाते हैं अपने खेत। और खेत पर पहुंचते बिजली की रफ्तार से नली फैलाना शुरू करा और आधे घंटे में नली फैला दी। और अपन ने तो पड़ोसी के खेत के चना उखाड़ कर और लपक कर खाने लगे भैया। 2 घंटा तक खूब दबा के खाए और 2 घंटा बाद अपनी दवाई छचकर कंप्लीट हो गई। ठीक है तो भाई लोग अपन मिलते हैं अब नेक्स्ट ब्लॉग में। आप कर दो लाइक और फॉलो कर लो, वेट करना नेक्स्ट ब्लॉग का।